टाइप स्टाटस बनैया कहले वीडियो पूरा देखो कोडी भी स्किप करियनी जो जो मटेरियल मु यूज करछि डिस्क्रिप्शन लिंक रे अवेलेबल अछि आपण इजीली जाई डाउनलोड करी बनाई परिबे ठीक अछि आपण को ए एप्लीकेशन यूज करिया कहले आपण को दुईटी एप्लीकेशन दरकार सिक्योर वीपीएन एप्लीकेशन और नेक्स्ट होछि कैपकट दुईटा एप्लीकेशन आपण को अवेलेबल अछि प्रथम आपण कोन करिवे ना सिक्योर वीपीएन एप्लीकेशन को ऑन करनेबे कनेक्ट कर सारा पर कैपकट ओपन करी करिवे ठीक अछि चलंतु वीडियो स्टार्ट करबा वीडियो भल लागे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए थैंक यू VPN एप्लीकेशन दरकार से VPN एप्लीकेशन लिंक डिस्क्रिप्शन अच्छे अपन डाउनलोड करने ये जो VPN एप्लीकेशन ये जो शो करुचे VPN एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर भी अवेलेबल अच्छी प्ले स्टोर सिक्योर VPN आप ओपन करने ओपन कर सारा बर्तमान आपन कौन करिए ना कनेक्ट करने कनेक्ट करनेली कनेक्ट कर सारा बर्तमान आपको एड शो कर सारा कनेक्ट है बोली आप केमी जानवे ये ऊपर ओपन को शो करुच्ची स्क्रीन ऊपर VPN बोली देखते आप कनेक्ट हो गला ठीक अच्छे ये कनेक्ट हो सारा आप कैपकट एप्लीकेशन ए ओपन कर कैपकट एप्लीकेशन से डिस्क्रिप्शन लिंक अवेलेबल अच्छे आप डाउनलोड करने ठीक अच्छे डाउनलोड कर सारा आप ये टाइप ओपन करने ओपन कर सारा बर्तमान आप न्यू प्रोजेक्ट ऊपर सिलेक्ट करने सिलेक्ट कर सारा बर्तमान आपन को ट्रेंड डी आप सिलेक्ट करने ये जो ट्रेंड डिस्क्रिप्शन लिंक अच्छे आप नहीं ने ठीक अच्छे मैं ट्रेंड सिलेक्ट करने सिलेक्ट कर सारा एड करने ठीक अच्छे एड कर सारा बर्तमान आपन को ये शो करुच्ची लास्ट ऑप्शन एडिटिंग लिखाई आप कौन करें ना क्लिक करनी क्लिक करके आप कौन करें डिलीट करनी ठीक है डिलीट कर सारा बर्तमान आप फास्ट पोजिशन को आ जाते आस सारा आपको ये शो करुच्ची एड ऑडियो से आप कौन करें एड ऑडियो पर क्लिक करूँ क्लिक कर सारा आपको ये शो करुच्ची एग्जिस्ट शो कर ठीक अच्छे मुझे मार्क कर हिसाब से आप देखी नियो एग्जिस्ट ऊपर क्लिक करने क्लिक करके आप ऑडियो सिलेक्ट करने ठीक अच्छे ऑडियो मुझे बर्तमान सिलेक्ट करने इंपोर्ट करने ठीक अच्छे इंपोर्ट कर सारा बर्तमान आपको फोटो एड करार अच्छे से बर्तमान आप कौन करें जो प्लस आइकन शो कर प्लस आइकन पर आप क्लिक करने मुझे प्लस आइकन पर क्लिक करने क्लिक करके बर्तमान किसी फोटो सिलेक्ट करने आप सिलेक्ट मुझे बर्तमान साई पल्लवी फोटो किसी सिलेक्ट करने ठीक अच्छे ये टाइप आप सिलेक्ट करने ठीक अच्छे मुझे बर्तमान किसी साई पल्लवी फोटो सिलेक्ट करना ठीक है सिलेक्ट कर सारा बर्तमान आप सिलेक्ट हो सारा बर्तमान आप कौन करिए ना नॉर्मली आप ये टाइप जूम करनी ठीक अच्छे जूम कर सारा आप बर्तमान आप कौन करें बीट देखिए ठीक अच्छे बीट आपंकर ये जो बीट आपको बीट हिसाब से आप एड करेंगे ठीक अच्छे मुझे बर्तमान बीट देखुची ट्रेन आपंकर 2 सेकेंड बीट ठीक बराबर अच्छी से आप खाली फोटो को मार्क करेंगे फोटोर बीट हिसाब से आप ये करेंगे ठीक अच्छे आप नॉर्मल जूम करनी जूम कर सारा आपको ये बीट शेष हो जो बीट आपंकर ये शेष हो ठीक अच्छे बर्तमान आप कौन करें ना से बीट ऊपर बीट ऑप्शन ऊपर सिलेक्ट करने सिलेक्ट करके से फोटो ऊपर सिलेक्ट करने सिलेक्ट करके आप शो कर स्प्लिट ऑप्शन शो करछे आपण कौन करें स्प्लिट ऑप्शन ऊपर क्लिक करने क्लिक करी स्प्लिट कर सारा रेस्ट ऑफ जो आपन को वेस्ट आपण कौन करें ना तापर सिलेक्ट करने सिलेक्ट करके को डिलीट करने ठीक है नेक्स्ट बीट आपन जो आछी आपण कौन करें ना सेठी आपण ये करने नेक्स्ट बीट आप सेकंड बीट ये आसे पीएनजी ऊपर सिलेक्ट करके ये स्प्लिट ऑप्शन शो करछे ये कौन करें स्प्लिट करने नेक्स्ट पार्ट आप डिलीट करने आपन ये टाइप आप बीट हिसाब से आप ये करने ठीक है मुझे बर्तमान स्प्लिट करने स्प्लिट करके नेक्स्ट फॉर्मेट डिलीट करने ठीक है ये टाइप आप स्प्लिट करने ठीक है स्प्लिट करके मुझे आप देखी नियो नेक्स्ट बीट ये रोज स्प्लिट नेक्स्ट पार्ट में डिलीट करने ये आप नेक्स्ट जो बीट अच्छी क्लिक करने क्लिक करके जो स्प्लिट ऑप्शन शो कर स्प्लिट ऑप्शन पर क्लिक करके क्लिक करने क्लिक कर सारा नेक्स्ट फोटो जो वेस्ट फोटो रोज क्लिक करने ये क्लिक करके ये डिलीट करने ठीक अच्छे ये मुझे डिलीट करने बीट हिसाब से आप करने ठीक अच्छे वीडियो टी आप नुआ कर मार्क कर मत भी टाइम लगुच आप देखी नियो ठीक अच्छे आप ये टाइप स्प्लिट करने सब फोटो को बर्तमान पे सब स्प्लिट कर देंगे स्प्लिट कर सारा बर्तमान पे कौन करें फास्ट पोजिशन को आस जातु आस सारा बर्तमान आमको इफेक्ट देवार अच्छी से आप कौन करें ना फोटो भी देखी तो इमेज भी आप फुल स्क्रीन है नहीं ये जो फुल स्क्रीन ऊपर आप इमेज ऊपर क्लिक करने क्लिक करके एमती 2 आंगुली साहाଯ୍य ये टाइप आप जूम करने इमेज क्लिक करके ठीक अच्छे ये टाइप आप जूम करने
सब फोटो को ये टाइप आप दुई आंगुली साइज ये टाइप आप जूम कर ओके मोर जूम हो गला सब जूम कर सारा फास्ट पोजिशन को आ जातु आस सारा आपको इफेक्ट देवा पड़ो ये इन एनिमेशन आउट एनिमेशन जो प्लस ये आपको मुझे मार्क कर देखे नौ ये जो आपको शो कर जो प्लस ये व्हाइट कलर आइकन शो कर आप नॉर्मली क्लिक करनी क्लिक कर सारा जो इमेज फास्ट इमेज पर क्लिक करनी क्लिक कर सारा आपको ये शो कर एनिमेशन ये जो शो कर एनिमेशन क्लिक करनी एनिमेशन क्लिक कर सारा आपको ये कॉम्बो शो करुँगी कॉम्बो एप्लिकेशन कॉम्बो आ शो कर सॉरी कॉम्बो शो कर कॉम्बो पर आप क्लिक करनी क्लिक कर सारा बर्तमान भाई आपको ये पेंडियम 1 पेंडियम 2 आपको दुईटा सिलेक्ट करा पड़ो ठीक अच्छे से ये कौन पेंडियम 1 सिलेक्ट कल फास्ट फोटो सेकेंड फोटो पेंडियम 2 ठीक अच्छे फास्ट नेक्स्ट फोटो पेंडियम 1 सेकेंड फोटो पेंडियम 2 पेंडियम 1 पेंडियम 2 ये टाइप आप सिलेक्ट करनी ठीक अच्छे मुझे बर्तमान सिलेक्ट कर नौजी ठीक अच्छे फास्ट पेंडियम 1 सेकेंड फोटो पेंडियम 2 पेंडियम 1 पेंडियम 2 ये टाइप आप सिलेक्ट करनी ठीक अच्छे ये टाइप सिलेक्ट कर सारा ये टिक चिन्ह शो कर टिक चिन्ह पर क्लिक करनी ठीक अच्छे टिक चिन्ह क्लिक कर सारा होगा हो सारा बर्तमान आपको ये शो कर 1080p माने ये आप क्वालिटी बढ़ाई पारे ठीक अच्छे ये आप क्वालिटी बढ़ाई पारे मुझे बर्तमान 1080p करी क्वालिटी बढ़ी सारा बर्तमान में ये आपको शो कर डाउनलोड ऑप्शन बर्तमान पे आप कौन करें डाउनलोड करने बर्तमान पे मुझे डाउनलोड करने से आप नेट ऑन थी दरकार सिक्योर VPN एप्लिकेशन फास्ट ओपन करेंगे ठीक है बेटर सिक्योर VPN एप्लिकेशन ओपन करी करंतु ठीक है वीडियो सेव हो गला वीडियो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए थैंक यू।